खुला हुआ है। अच्छा भाई ने आँख को थोड़ा होगा ना वो पेशकश से साइड ड्यूटी में इसकी चलो कोई बात ट्राई तो करता है बंदा हर कोई डॉक्टर बनने की डॉक्टर बनता तो कोई नहीं नहीं, भाई साहब ऐसे ही होता है।
ਇੱਥੇ ਉਹ ਪੱਟੀ ਜੀ ਪਈ ਸੀ ਇਹ ਨੀਚੇ ਪਈ ਤੇ ਲੱਕੜੀ ਆਹ मैं लेना था जो बल्ब लेना लाइट वाला लाइट वाला और वो वाइट लाइट वाला टेबल है नहीं लेबल लेबल है उसको तो अच्छा लगा होता ना वो कहने तो मैं कहा वो भी ले लूँ वो कितने का 2.5 ग्राम लगा हुआ होता है वो उत्ते बनाए देख के टाके लगा रहना वो ऐसे बड़ा अजीब लगता है इतना बड़ी टाका लगाना लगता ही नहीं इसमें सर्किट बहुत बारीक हो गया ना पहले तो आसान थे मोटी भारियाँ थी धान की बन जाएगी ना फिर लेके आएंगे धान ने कौन सा अपनी जेब से पैसे देने उन्हें अपने अबू से लेके देने इसके अबू थोड़े बहुत बड़े हकीम है कोयटा के हाँ ऐसा काम तकरारों का फैलता वहाँ पे दड़ा लेके रखा हुआ उन्होंने कह रहा 2000 का किराया लगेगा जब कहोगे मंगवा लेंगे मेरा तो पुरानी टूटी रखी हुई थी उसके अबू ने शौक से रखी हुई है पहले यहीं पे चलाना जरा
शौक है। आगे तक नहीं लगे, आगे भी उधर रन लगे। कनेक्शन ज़्यादा ही टूटा है। उधर ही ना करना। जैसे मकबूल भाई ने क्या किया था पियानो के साथ। अच्छा लगता है। उन्होंने उस दिन आपको देखा ना लगाते, उन्होंने कहा शायद ये इसमें से आवाज़ नहीं आ रही, उन्होंने खुद ही खोल के सेट कर दिया उसको। मैं तो कारीगरी देख के हैरान हो रहा था। पॉइंट ही बंद कर दे चलना, क्या खाक था पियानो ने मेरे। अगे भी खाता गया, नहीं तो मैं कह रहा हूँ तो खाई जगह ही खाती है। नहीं नहीं, मैं पहले देख भी रहा था, अभी देख लूँ चला दूँ, फिर मैंने नहीं किया। ये तो जगह ही खाती है, पूरी खाती है। दबाव पड़ के ना। नहीं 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 नहीं, दबाव पड़ के नहीं। ये कॉपर होता है ना, कॉपर जो है कॉपर ऑक्साइड होता है, कॉपर ऑक्साइड ये ऑक्सीडाइज हो जाता है, फिर ये ऑक्सीडाइज होता है। ऑक्सीडाइज होगा। पसीना आ गया ना इसके ऊपर, जो उतर गया वो सारा शीशा ही उतर गया। कुछ रिडक्शन होते हैं, कुछ ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। ऑक्सीडाइज हो गया। ये ऑक्सीडाइज हो गया। मैं पहले तो गया ही नहीं, उसके ऊपर तो निशान पड़ा हुआ था जैसे खाया हुआ है, वो तो पीछे नहीं देखा मैंने। बैड बड़ा मसला नहीं है, समझिए मसला। पूछा था रेट उसका, 2,500 बता रहा था वो। 2,500-3,000 होगा, 2,500 होगा। अच्छा उसका वो मैग्नीफाइंग ग्लास अच्छा है। वो यार नहीं इतने आ जाएगा ना हो, तो वो ये इसे जो लेके आए इसे मुझे वो चाके नीचे जाते नजर आते रहेंगे जो मुद्दत से बहुत ज़्यादा। यार, उसको उठाना नहीं पड़ेगा ना। ये हाल लगे ना, ऐसे मैं देख रहा हूँ, ये नीचे आता रहेगा नजर मुझे। ये तो और लाइट भी उसके साथ लगी हुई है, वाइट लाइट। उसके साथ लगी हुई है। मैंने सानी वालों के पास भी देखा था, उन्होंने लगाया हुआ ये। और काम वाले लगाते हैं। कार्बन ठीक है पैड का। कार्बन तो ठीक लगता है, कार्बन में गया ही नहीं। चल रहा है तो गया ही नहीं। तो उसको लगा वो था मुझे ऑन रोड चलो ओके हो गया। ये आवाज़ का है ना, आवाज़ का है, बाकी तो पावर का था ना।
ठीक है भैया, ये देखो नजर आ रहा बटन आपको। ये लाइट जल रही है, ये लाइट नहीं चल रही है, पहले जल रही है। ये अब मैं उसकी जला रहा हूँ। जैसे बटन देखो वैसे देखो। अब आप चेक कर लो बेशक। ठीक है, नहीं हो गया चेक हो ना, हो तो मैं पहले जब बंद किया था मैं उठा के दे देता। नहीं दे तो फायदा नहीं दोस्तों। नहीं वो तो जो चीज़ होनी है तो फिर उसको उसी हिसाब से करना। इतना